खाने के शौकीन ध्यान दें, ये सवाल आपका दिमाग घुमा देगा। जिंदगी भर सिर्फ मीठा खाओगे या सिर्फ मसालेदार खाना? सोचो जरा। अगर चुनाव करना पड़े, फास्ट फूड छोड़ दोगे या मिठाइयां? कमेंट करो जल्दी। हमेशा ठंडे ड्रिंक्स पीना चाहोगे या हमेशा गरम गरम चाय? बताओ बताओ। उबलते हुए नूडल्स खाओगे या फिर लाइक और सब्सक्राइब करोगे?